भाई अब तुम मेरे से पकड़े गए। तुम जल्दी स्कूल नहीं जाते इसलिए तुम लेट हो जाते हो। कोमल तुम किसे पकड़ी हो? मैं तो यहाँ हूँ। अरे तू वहाँ है, फिर ये कौन है? यार मुझसे तो बहुत बड़ी गलती हो गई, मुझे माफ कर देना। कोमल तुम उसे परेशान मत करो, वो यहाँ नया आया है और वो किसी से बात भी नहीं करता। गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मेरा नाम कोमल है। आज से मैं आपके क्लास की टीचर हूँ। वहाँ का छात्र कहाँ है? वो स्कूल नहीं आता। तुम क्यों बता रही हो? मैम उसका नाम रोहन है और वो अपनी मर्जी से स्कूल आता है। एड्रेस तो यहीं का लिखा था। हाँ वो रहा। रोहन तुम मेरे साथ स्कूल चलो। तुम कौन हो मुझे स्कूल ले जाने वाली? मैं तुम्हारी क्लास की टीचर हूँ। अब से तुम्हें रोजाना स्कूल आना होगा। तुम सिर्फ क्लास से मतलब रखो, मेरा देखभाल करना तुम्हारा काम नहीं है। अब से तुम्हारी मर्जी नहीं चलेगी। मैम मुझे अपना आईडी कार्ड दिखाए। बिल्डर हॉल में नाबालिग को अंदर जाना मना है। रोहन तुम जल्दी से स्कूल चलो। तुम फिर यहाँ आ गई। तुम कुछ भी कर लो, मैं तुम्हारी बात नहीं मानने वाला। ये बुक्स लेकर कल स्कूल आ जाना, वरना मैं रोजाना यहाँ आकर तंग करूंगी। मैं रोजाना रोहन को स्कूल ले जाने के लिए जाती और कुछ दिन बाद रोहन मुझे पसंद करने लगता है और मैं भी उसे पसंद करने लगती हूँ। भाई आज तो बारिश होने वाली है और आज बिल्डर हॉल भी बंद है। ये छाता मुझे दे, मैं तुझे कल वापस कर दूंगा। लेकिन रोहन वो छाता फटा हुआ है। आज तो मौसम बहुत खराब है, बारिश भी होने वाली है। ये लो, इससे तुम बारिश में गीला नहीं होगी। मैं तुम्हें बिल्डर हॉल में देखने जाने वाली थी। तुम छाते को जल्दी लगा लो, इस छाते में थोड़ा छेद भी है। पहले तुम इसे पकड़ो जरा। डरा रहे हो तो कोई बात नहीं, क्योंकि वहीं से रोशनी आती है, चाहे वो सूरज की हो या लाइट की। मुझे माफ करना, कल से मैं रोजाना स्कूल आऊंगा। ये सब देखकर तुम्हें पढ़ने का इंटरेस्ट जाग गया। हाँ शायद तुम्हें देखकर।